ये रहा मेरा पकौड़ी चाय। 4 किस्म के बनाए हैं। प्याजी है, ये आलू का है और ये प्याज का है। ये प्याज पत्ता का है, ये प्याज का है, ये बैगनी है। काछी इतना लेके बैठे हैं हम खाने के लिए। सबके खिलाने के बाद सभी खा लिए हैं घर में, बस हम ही बचे हैं। चलिए हम खाते हैं। ठंडा तो गया, ठंडा गया बेटा।